हाय दोस्तों, आगे हम लोग का पास TVS का अपाचे। हाईवे में गाड़ी भी बहुत चल रहा है, सावन भी आ रहा है। तो दोस्तों इसका एक प्रॉब्लम हो गया था साइलेंसर में, ठीक है ना। तो जैसे स्टार्ट करते फट फट आवाज़ करता था। इसका मतलब क्या था, साइलेंसर गैस्किट जो है, साइलेंसर का गैस्किट लीकेज हो गया था, ठीक है ना। तो साइलेंसर का गैस्किट हम लोग फिटिंग कर दिया और अभी क्या करते हैं, लेग गार्ड को फंसा रहे, ठीक है ना। ये मोटा लेग गार्ड लगा हुआ है, तो इसलिए हम लोग को क्या करना पड़ा, लेग गार्ड को खोलना पड़ा, ठीक है ना। अभी लेग गार्ड अच्छा से फिटिंग कर रहे हैं। तो दोस्तों इधर बैटरी भी डाउन हो गया, मतलब सेल्फ जैसा चलता है कभी कभी होता है कभी नहीं होता है, इसका मतलब बैटरी डाउन। तो इसलिए बैटरी भी हम लोग चार्ज में लगाए। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साइड में बेल आई घंटी मिलेगा उसको प्रेस कीजिएगा, ताकि आगे जितना भी वीडियो डालो इस चैनल में आपके पास नोटिफिकेशन हमेशा पहुँचते रहे। काई दोस्तों इस चैनल में बाइक का रिपेयर का वीडियो हमेशा आते रहता है, ठीक है ना। जैसे कौन पार्ट्स का दाम कितना फिटिंग हर चीज़ बताए थे। तो अभी बहुत आदमी बोलेगा ये साइलेंसर का गैस्किट लगाने का कितना होगा। तो दोस्तों गैस्किट अलग से तो हम लोग लोकल स्टील बट में जो एक हाफ किट आता है वही लोकल ब्रांड हो गया। तो दोस्तों साइलेंसर गैस्किट का लगा के हम लोग 50 रुपया लेंगे, ठीक है ना। ताकि हाफ किट 70-80-100 रुपये में आ जाता है, उससे कोई लेना देना नहीं। साइलेंसर खुलना बताए 50 रुपया और बैटरी चार्ज में बैठे उसका लेंगे 30 रुपया। तो दोस्तों बैटरी हम लोग अभी फिटिंग कर रहे हैं। चलो फंसाओ इसे, कुछ तो नहीं हो ना, चलो फंसाओ। तो दोस्तों अभी कैमरा मेरा हाथ में है और मेरा आदमी फंसा रहा है, ठीक है ना। 2 आदमी है, हम लेके 3 आदमी है। तो दोस्तों काम धंधा है ये नहीं, ठीक है ना, बिल्कुल कम है, डाउन। तो अभी भी टाइम है, आने का समय है, काम तो होगा, 1-2 काम तो आएगा ये पक्का। तो दोस्तों जैसे बैटरी लगाएंगे कंप्लीट हो जाएगा, टाइट होगा वो तो हो गया, छोड़ दो। ये भी टाइट है ना, हाँ ठीक है। चलो 4 मुख से टाइट करो और फिर स्टार्ट करके देखेंगे सेल्फ होता कि नहीं है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, अगर अच्छा नहीं लगेगा तो डिसलाइक कीजिएगा। तो दोस्तों देखिए सेल्फ बिल्कुल काम कर रहा है, ठीक है ना। सेल्फ बिल्कुल काम सही कर रहा है, मतलब बैटरी चालू हो गया। देखते अभी कितना दिन चलता है, बिल्कुल सही है। फिर से मारो। तो दोस्तों बिल्कुल टर्न्स हो गया। जो बैटरी का थोड़ा जो चार्जिंग प्रॉब्लम था, डाउन हो गया था, वो फुल चार्ज करते हैं। मतलब हीट करने के बाद बैटरी बहुत क्या होता है, गाड़ी में चार्ज नहीं हो पाता है, ठीक है ना, सही से। तो कभी कभी क्या करना पड़ता है, आधा घंटा 20 मिनट या 1 घंटा चार्ज में बैठे रहते, बैटरी थोड़ा सा गर्म होता है और बिल्कुल सही हो जाता है, वो गाड़ी फिर चलता है। तो पैनल भी लगा लेते हैं, टर्न्स है। तो दोस्तों बिल्कुल टर्न्स है, सेल भी काफ़ी काम कर रहा है, देखिए टर्न्स स्टार्ट हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऑल द बेस्ट।